अगर आप लोग अपनी वोकैब को एक अलग लेवल पर ले जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को स्क्रॉल बिल्कुल मत करिएगा, एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक वोकैब के बारे में बताने वाला हूं जो है कल्पेबल। CULPABLE। कल्पेबल का मतलब होता है दोषी या दोषी पाए जाने वाला, गलती करने वाला। अगर हम बात करें इसके एक एग्जाम्पल की, ही वॉज हेल्ड कल्पेबल फॉर ब्रेकिंग द विंडो। वह खिड़की तोड़ने के जुर्म में दोषी पाया गया। आइए इस वोकैब के सिनोनियम और एंटोनियम के बारे में बात कर लेते हैं। तो सिनोनियम हो जाता है गिल्टी, और एंटोनियम यानी कि विलोम शब्द जो इसका उल्टा हो जाता है वो हो जाता है ब्लेमलेस या फिर इनोसेंट यानी कि निर्दोष। सो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेंटर एनएसए को सब्सक्राइब करके उसके बेल आइकन को प्रेस कर लें, और साथ ही साथ वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आप लोगों को हमारी वीडियोस कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।